exercise 4.3. That is simple equation which we are doing it here. Now I will tell you everyone, use your copy, solve it along with me. Okay, solve it along with me. Don't wait for screenshot till the last time. ठीक है अभी आप लोग सभी लोग अभी you have to solve it. ठीक है because जो नहीं बनेगा you will see the board and you will also do it. But याद रखिए कि सबसे पहले you have to solve it along with me. The first pattern which I want to tell you, it is not from your exercise. Remember always, suppose you have a pattern like 4P, 4P plus 3 is equals to 15. Suppose this is a question. 4P plus 3 equals to 15. So in this kind of situation question, remember always you will have two operations. This is with multiplication and this is with addition. It can be, this is with यहाँ पर multiplication की जगह division भी हो सकता है, multiplication भी हो सकता है and you will have addition subtraction as well. यहाँ पर addition की जगह subtraction भी हो सकता है. But remember in that situation जब आपके पास multiply, divide और addition subtraction सारे operation साथ में आए, तो उस situation में हम सबसे पहले क्या करते हैं बेटा, इस प्लस एन माइनस वाले फॉर्म को हटाते हैं. ठीक है एंड जब आप इसको हटाते हो तो यू शुड ऑलवेज रिमेम्बर दिस पार्ट, इट इज इन पॉजिटिव 3. तो जब आप उधर तरफ उसको लेकर जाओगे इट इज इन एडिशन फॉर्म, सो व्हेन यू विल मूव दैट साइड इट विल बी गोइंग ऑन सब्ट्रैक्शन साइड फ्रॉम द इन द फॉर्म ऑफ सब्ट्रैक्शन. सो इट विल बी 4p इज इक्वल टू 15, दिस इज प्लस 3, उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा माइनस 3. ठीक है नाउ व्हेन यू विल सॉल्व इट, 15 माइनस 3 इट विल गिव अस 12 एंड दिस इज 4p. सो नाउ दिस इज 4p व्हिच इज इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लिकेशन विद p. सो 4 × p, सो व्हेन जब आप सॉल्व करोगे इट विल गिव यू 12/4 बिकॉज इट वॉज इन मल्टीप्लाई, इट विल गो इन डिवाइड. सो 4 × 3 = 12, द वैल्यू ऑफ p विल कम, यस द वैल्यू ऑफ p विल बी नाउ 3. ठीक है दिस इज अ नॉर्मल क्वेश्चन अकॉर्डिंग टू द पैटर्न. ठीक है अब हम इसी का एग्जाम्पल लेकर के थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन में चलते हैं जो कि आपका इस एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन है. ठीक है सो आई एम मूविंग विथ, नाउ एवरी वन विल डू इट अलोंग विथ मी. अब यहां से सबको साथ में करना है. ठीक है चलो, so these are the questions from exercise 3rd, question number 1, 5t plus 28 is equal to 10. now साथ में करिए सब लोग, 5t plus 28 is equal to 10. now solve it along with me by the same pattern. 5t plus 28 is equal to 10. Now I want answer in the chat box. ठीक है सब लोग साथ में करेंगे and you will be doing it. Record today class. It is already being recorded. Okay. हाँ. Now I will request everyone to do it along with me. Very nice. I got the answer from Kunal. Kunal and Anjali. Ma'am, have you got my answer? Yes, it was Anjali or Amit. I don't know, but I've got the answer from that. Ma'am, both. Has also sent it. Okay, okay. Yes, absolutely correct. It will be 5t which will remain here only. T-com कुछ भी नहीं करेंगे. सबसे पहले 10 यहीं पर, दिस इज प्लस 28 ये उधर जाएगा तो इट विल गिव यू माइनस 28. व्हेन यू विल सॉल्व दिस 28 एंड 10 इट विल गिव अस माइनस 18. ठीक है बिकॉज 28 में से 10 जाएगा एंड द साइन विल बी ऑफ नेगेटिव. नाउ दिस इज 5t. जब इसको सॉल्व करोगे सो इट विल बी नाउ t इज इक्वल टू माइनस 18 अपॉन 5 बिकॉज 5 वॉज इन मल्टीप्लाई, सो द आंसर वुड बी
minus 18 upon 5. The pattern is absolutely same according to the question. Okay? Now I am giving you one question which will be related to division. Okay? Thoda sa division ki tarah rahega. So I am giving you this question like A upon 5 plus 3 is equal to 2. Chalo, saath mein solve kariye. The same pattern. But yahan par multiply ki jagah divide hai. Yes? Ma'am, 18 divided by 5, it will be not solved. Na beta, you will not solve it. Agar aapko solve karna to division, usme aa jayega, decimal mein aa jayega. So no need to convert into decimal, it is fine till here only. Okay, ma'am. Yes. A upon 5 plus 3 is equal to 2. Solve it along with me, beta. Very nice. I think I'm from any student now. साथ में करते चलिए ताकि जो पैटर्न समझ में नहीं आएगा हम लोग सब साथ में दोहराएंगे उसको. ठीक है. सो दिस इज ए अपॉन 5 प्लस 3 इज इक्वल टू 2. सो व्हेन यू विल सॉल्व इट, प्लस 3 सबसे पहले उधर पे जाएगा तो ये हो जाएगा आपके पास 2 माइनस 3, और 2 माइनस 3 कितना होता है, दैट विल गिव अस माइनस 1. ए अपॉन 5 इज इक्वल टू माइनस 1. नाउ अपॉन 5 इज इन फॉर्म ऑफ डिवीजन, और डिवीजन उधर जाता है तो किस फॉर्म में कन्वर्ट होता है, इट इज, इट ऑलवेज गोज इन मल्टीप्लिकेशन. इट विल बी नाउ, यस, ए इज इक्वल टू माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय 5 व्हिच विल गिव अस ए इज इक्वल टू माइनस 5. सो द आंसर ऑफ ए, और यू कैन कॉल इट द सॉल्यूशन ऑफ ए, विल बी एज माइनस 5. ठीक है, द वैल्यू ऑफ ए विल बी माइनस 5. ओके ओके, एब्सोल्युटली गुड. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं. नाउ थोड़ा थोड़ा सा लेवल बढ़ाते जाएंगे क्वेश्चन का बेटा. हाँ, नाउ एक और क्वेश्चन देते हैं इससे रिलेटेड. दिस इज ए ओनली, इट्स नॉट, द लेवल इज नॉट हाई, इट इज सिंपल ओनली. बस थोड़ा सा एक लाइन एडेड है, वो अगर आप समझ जाते हो तो. Now try this question and think what should be the answer, then we will move ahead with the next pattern. 2y plus 5 by 2 is equal to 37 by 2. Only it is given in the form of fraction, otherwise rest other things are absolutely same. आपका आंसर रॉन्ग था बेटा. अंजलि, आपने पहले आंसर रॉन्ग दिया था. अनन्या, इट वॉज करेक्ट. कुणाल, आपने भी थोड़ा रॉन्ग दिया था. अच्छा, कोई बात नहीं, चलो करेक्ट. इट्स ओके, फाइन, कोई बात नहीं. चलो, सो इट्स डन. ठीक है, दिस पैटर्न इज ऑलरेडी डन. नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट पैटर्न. नाउ बेटा, आई एम टेलिंग यू, ये वाला पैटर्न तो बिल्कुल वही था जो हम लोगों ने इससे पहले पढ़ चुका था. ठीक है, अब थोड़ा सा न्यू पैटर्न में आते हैं. मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर ई. ई सेज हियर 5/2x इज इक्वल टू -5. ठीक है, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपके पास है, और याद रखो आई एम जस्ट टेकिंग अनदर नंबर, इसको हम एक और लेते हैं इधर पे. ठीक है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस पैटर्न. इफ यू सी दिस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन दो पैटर्न में सॉल्व हो सकता है. फर्स्ट, यू कैन सॉल्व बाय यूजिंग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. सबसे पहला काम, यू कैन यूज इट बाय क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. तो पहले मैं आपको बताती हूँ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. व्हेन यू विल डू क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यू विल गेट इट, यहाँ पर ये आ जाएगा, तो इट विल गिव यू 5 3 15x. डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 5 3 15x इज इक्वल टू, यहाँ पर आपके पास क्या था, -5, और ये मल्टीप्लाई हुआ तो -5 × 2, इट विल गिव यू 10. दिस स्टेप इज अंडरस्टूड और नॉट? क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इज ऑलरेडी टॉट इन क्लास 6th ऑल्सो एंड 7th ऑल्सो. Tell me, is it understood this step? Yes or no in the chat box, please. Yes or no in the chat box, please. इसको एक step और बढ़ाकर कर देते हैं ताकि और clear हो जाए. Now look at here. But next exam, आप direct answer लिखोगे इसका. 5x × 3 ये इधर आएगा और ये इधर जाएगा. -5 × 2. तो ये आएगा आपको -10, और यहाँ पर मैंने 15x लिखा था. देखो वही line आ गई फिर से. ठीक है, 15x is equals to -10. ठीक है, और जब आप इसको सॉल्व करोगे सो इट विल गिव अस 10x is equals to -10 upon 15.
जब आप उसको सॉल्व करोगे तो इट विल गिव यू 5 2 जा 10 5 3 जा 15 वैल्यू ऑफ एक्स विल कम माइनस 2 बाय 3 दिस इज द कंप्लीट सॉल्यूशन इज इट ओके और नॉट दिस वाज द फर्स्ट वे ऑफ सॉल्विंग दिस क्वेश्चन इज इट फाइन Yes, in the chat box, please. If understood, yes, process, by using cross multiplication. नहीं बेटा, answer please chat box पे लिखे. Divyansh written no. Divyansh, अब अभी समझ में आया? Divyansh, अब समझ में आया या नहीं आया? Only I did it cross. ठीक है? इसी question को दूसरी method में अगर आप solve करना चाहो, तो आप कैसे solve करोगे? Now look at here. इस step में क्या होता है बेटा? हम direct नंबर का ट्रांसफर कर देते हैं विदाउट डूइंग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. ठीक है, हम डायरेक्ट उस नंबर का ट्रांसफर कर देते हैं जो कि साथ में लिखा होता है. नाउ कैसे, देखिए, अगर आपको याद है, अगर यहाँ पर 5x लिखा होता, अगर यहाँ पे केवल 5x लिखता, तो यहाँ पर इंटू में यहाँ जाकर डिवाइड में जाता, तो डिवाइड में मतलब नीचे चले जाता इसके पास. ठीक है, ये इसके पास डायरेक्ट नीचे चले जाता, लेकिन यहाँ पर नंबर मेरे पास इस तरीके का है. ठीक है, इस तरीके का मतलब यहाँ पर दोनों चीजें हैं, अपॉन में भी डिवाइड में. तो यहाँ पर अल्टीमेटली नंबर क्या है, 5/2. यहाँ पे नंबर क्या है, 5/2. तो याद रखिए, जब भी ये नंबर उधर तरफ जाएगा, इट विल जस्ट गो इन 2/5, नॉट 5/2. ठीक है, क्योंकि वो उस तरफ जा रहा है. तो जब वो उस तरफ जाता है, तो इट विल कन्वर्ट एज, इसको कुछ नहीं करेंगे, ये ऐसे ही रहेगा, ये इंटू में जाएगा, खत्म. ठीक है, इट विल बी कमिंग इन दिस वे. अगर 5/2 है, तो वहां जाकर 2/5 हो जाएगा, और जब आप सॉल्व करोगे, तो ये 5 से 5 कैंसिल हो गया, बचा कितना, -2/3, जो कि पहले भी आपके सॉल्यूशन में आया था. यस और नो, टेल मी नाउ, अंडरस्टूड और नॉट? यस मैम, अंडरस्टूड. यस मैम. ठीक है, आई एम एक्सप्लेनिंग यू वन मोर पैटर्न, मतलब वन मोर क्वेश्चन रिलेटेड टू इट. नाउ यू ट्राई इट ऑल्सो. What do you think the answer could be? Think of it and tell me what should be the answer in this situation. Think of it by this process only, what should be the correct answer in this case? Value of y in our question, what should be the answer? Value of y, if you have to find it out, what should be the answer in this case? Very nice, Ananya, you are the first one. Khyati, you are the second one. Kunal, third one. But I just want to check that whether it is correct or not. Abhi aap logon ne answer to likh diya hai. Ankita has given answer. Rahul, Alok Anand. Very nice, beta. Chalo, let's try. Okay, let's try it whether it is correct or not. Chalo, dekhte hain pehle. Haan, Anjali and Amit has also sent. Ye 3/2 hai. Udhar jayega to 2/3 ke form mein. Just reverse number mein, hai na? Reciprocal mein. So it would be y. Ye ho jayega 9/8. Isko kuch bhi nahi karenge. It will remain like that only. Form in the multiplication. 2 upar chala jayega. 3 नीचे आ जाएगा. सो नाउ 3 1 3 3 3 9 2 1 2 2 4 8 वैल्यू विल बी 3/4. ठीक है, वैल्यू विल बी 3/4. ठीक है, दिस इज द आंसर ओवर हियर. यस, I know, I have seen the answers. Many students have sent me the answer 3/4. ठीक है, अब थोड़ा सा आगे और बढ़े नेक्स्ट पैटर्न की तरफ. बेटा, हर पैटर्न आपको समझना है, रिमेम्बर, हर पैटर्न आपको आना चाहिए, क्योंकि आपके जितने भी बड़े क्वेश्चन होंगे जो हम लोग RS अग्रवाल से करेंगे, वो आपको केवल तभी बनेंगे जब आपको छोटे छोटे स्टेप्स बनेंगे. दीज आर स्मॉल स्मॉल स्टेप्स, किसको आपको कैसे सॉल्व करना है. एंड जैसे ही लार्जर स्टेप्स आ जाएगा, देन यू विल अंडरस्टैंड कि हम ये छोटे छोटे स्टेप्स क्यों पढ़ रहे थे. ठीक है, बिकॉज अल्टीमेटली यू हैव टू यूज दीज इन द बिगर क्वेश्चन. ठीक है, तो चलो अब आगे बढ़ते हैं. क्वेश्चन नंबर ले लेती हूँ. आई एम टेकिंग दिस क्वेश्चन फ्रॉम योर
कौन सा क्वेश्चन है? ई और एफ तो हम लोग कर चुके हैं, है ना? अब एक बार जी वाला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है? सेवन नहीं, इसको नहीं लेंगे. हाँ ठीक है, सेवन एम इज इक्वल प्लस 19 अपॉन 2 इज इक्वल टू 13. चलिए इसको सॉल्व करिए फटाफट. यू ऑल्सो डू इट, आई विल ऑल्सो डू इट आफ्टर यू विल सॉल्व इट. जस्ट ट्राई, लेट अस सी व्हाट आंसर विल यू गेट इट. दिस 4.3 का क्वेश्चन नंबर 1 विल बी कंप्लीटेड नाउ. क्वेश्चन नंबर 1 विल बी कंप्लीटेड. 7m plus 19 upon 2 is equals to 13. The pattern is absolutely same. And then we will move ahead with the next question of exercise 4.3. Question number 2. Ma'am, instead of 13, I have written 3. So, ma'am, so my answer is minus 13 by 4. Ma'am, 14. So, this is again wrong. Reason behind, because agar aap question note karte ho, to exam mein aap jante ho, aap hi lose karoge marks apne. Theek hai? Taking care of the question is compulsory. Beta, dekho, 13 is properly visible hai. Dekho, wahan pe 3 nahi nazar aa raha. It's just showing 13 only. Yes, ma'am, I thought that there is... कोई बात नहीं, let's... Yes, Shitej, your answer was wrong or you want to say something, beta? Shitej. I want to tell that my answer was correct. Okay, very nice. If your answers are correct, very nice, beta. Now, moving on to the next pattern. Ma'am, I have doubt. Yes, please speak, Rahul. Ma'am, in the question it has written 19 plus 19 by 2. So ma'am, it will not, ma'am, we will not reciprocal it. Nahin beta, nahin. Reason behind, it is in form of plus and minus. Theek hai? Plus or minus mein jab bhi kabhi transfer hota hai beta, keval sign ka change hota hai, kabhi bhi reciprocal nahin hota. It always goes in the form of multiply mein agar hota tab udhar jata hai, to hum reciprocal kar lete hai. ठीक है, दैट बिकॉज दैट वॉज इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लाई. उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, और आपको पता है डिवाइड की प्रोसेस ही कहती है. अगर आपको याद होगा अल्टीमेटली क्यों कन्वर्ट कर रहे हैं, यू डोंट नो व्हाई वी आर कन्वर्टिंग 7 अपॉन 2 को 2 बाय 7. रीजन बिहाइंड, अगर आपको पता है 7 अपॉन 2 यहाँ मल्टीप्लाई में, उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा. ठीक है, डिवाइड में होगा. जब डिवाइड में हो जाएगा तो आपको पता है जब फ्रैक्शन नंबर से फ्रैक्शन नंबर का डिवाइड किया जाता है, तो डिवाइड विल कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लाई और सेकंड नंबर का क्या बन जाता है, रेसिप्रोकल. ठीक है, तो वो रेसिप्रोकल इतनी लंबी प्रोसेस को बढ़ाने की बजाय हम डायरेक्ट उसके रेसिप्रोकल से ही मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, हम क्यों इतना लंबा प्रोसीजर करें. ठीक है, एंड बिकॉज ऑफ दैट ओनली आई टोल्ड यू अ शॉर्टकट कि हम जस्ट सिंपल उसका रेसिप्रोकल मल्टीप्लाई कर देते हैं, ना कि डिवाइड में लेके जाएं फिर हम मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करें. दैट इज द मेन कॉज. ओके राहुल? यस मैम. ठीक है, चलो अब मूव करते हैं हम नेक्स्ट पैटर्न की तरफ, जो कि वन ऑफ द इम्पोर्टेंट पैटर्न है. ठीक है, इट्स वन ऑफ द इम्पोर्टेंट पैटर्न विच वी हैव टू डू इट, एंड इट इज अगेन इजी. अगर आप समझोगे तो आपको एक बार में समझ में आ जाएगा. ठीक है, जस्ट यू हैव टू यूज चंगू मंगू समोसा चटनी जो कि हमने पहले पढ़ा था. सपोज योर क्वेश्चन इज लाइक क्वेश्चन नंबर 2, वी आर ऑन एक्सरसाइज 4.3, क्वेश्चन नंबर 2, सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज 2 इनटू एक्स प्लस 4 इज इक्वल टू 12. इट मींस यू शुड ऑलवेज रिमेंबर व्हेन यू हैव ब्रैकेट. ठीक है, यू शुड ऑलवेज रिमेंबर दिस पैटर्न व्हेन यू हैव ब्रैकेट. सो रिमेंबर व्हेन एवर यू हैव ब्रैकेट, हमेशा याद रखो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है. इफ यू विल नॉट सॉल्व ब्रैकेट, योर पोर्शन विल नॉट बी सॉल्व. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर, लेट अस सॉल्व वन बाय वन ऑल द स्टेप्स. सबसे पहले ब्रैकेट जब ओपन होगा तो 2 का मल्टीप्लाई होगा पहले x के साथ, और फिर 2 का मल्टीप्लाई 4 के साथ भी होगा. तो पहले जब 2 से x का मल्टीप्लाई करोगे यू विल गेट इट 2x, देन यू हैव द साइन प्लस, तो प्लस, अगर माइनस होता तो माइनस रखते, तो वी हैव प्लस, सो आई एम पुटिंग एज प्लस. नाउ
The same thing again, 2 will be multiplied with 4 as well. So 2 multiplied with 4, it will give you 8, 12 ka 12. Beta, remember, agar aapka pehla step in the form of when you're opening the bracket, if opening the bracket is wrong, everything will go wrong. ठीक है, तो आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे जो भी नंबर होगा उसका मल्टीप्लाई अगर आप फर्स्ट स्टेप के साथ कर रहे हो तो आपको सेकंड स्टेप के साथ भी करना है. अगर आपने ये मिस किया तो आपका आंसर लास्ट तक रॉन्ग जाएगा. ठीक है, सो रिमेम्बर, यूज डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी नाइसली. सो दिस विल गिव अस द सेम प्रॉपर सॉल्यूशन जो कि हम लोगों ने पहले से पढ़ के रखा. तो 2x इज इक्वल टू 12 माइनस 8, 12 माइनस 8 आता है 4. x is equal to हो जाएगा 4 by 2, which will give us only 2. Now this is the same solution जो कि हम लोगों ने इससे पहले पढ़कर रखा है. Any confusion? If understood, write down yes. If not understood, write down no. If understood, write down yes. If not understood, write down no. In this pattern, beta, only one step is needed, that is opening the bracket. If opening the bracket is correct, your whole process goes correct. ठीक है? So I am giving you one question which you will solve it and let us know what answer will you get it. ठीक है? So I am rubbing this one. Question number 2 का. 3 n minus 5, it is C. N minus 5 is equal to minus 21. Solve it, please. And ek aur I am giving you, that is D. Minus 4, 2 plus x, isko minus de dete hain. 2 minus x is equal to 8. Chalo, let us solve this. Ye bracket wala portion bhi khatam ho jayega hum logon ka. Take your time, do it little faster. Ananya has given the answer to me of C. Very good, Kunal. So I am getting the answer. I am getting the answer from Ananya has replied me. Kunal has replied and Rahul also. So let's see what answer will you get it here. If first step will be to open the Alok Anand has also replied. Very nice. Ananya has also done the second question. Let us see how to do that. First, we'll open the bracket. When you will open the bracket, 3 will be multiplied with n. So when you will be saying that 3 will be multiplied with n, it will give you 3n minus, because here the sign is minus, so minus will remain like that. 3 with 5 will give you 15. 3 with 5, when you will multiply, it will give you 15. So 3 5s are 15. Now minus 21 remain here only. Now this is minus 15, it will go that side will be as plus 15. So minus 21 plus 15, jab solve karoga to ye ho jayega 15 and 6 mila kar hota hai, so it will give you minus 6. Now value of n will be minus 6 divided by 3, which will give us minus 2. So first answer which you people have done it absolutely correct, the answer would be minus 2 in this case. Now moving on to second one, that is D option.
So if you talk about D question, you will be same process, you will be doing it. First, you will multiply 4 with 2, which will give us 8. Minus will be common as minus only. So 4 2s are 8 with minus. Now this minus and this minus will make it plus. And 4 and x will be multiplied together, which will give us 4x. ठीक है? Is equal to 8. ठीक है? अब देखो यहाँ पर 4x यही रहेगा, ये minus 8 उधर जाएगा, तो it will give us, ये minus 8 उधर जाकर क्या हो जाएगा? 8 plus 8. Minus 8 उधर गया, तो it will be now plus 8. So 8 और 8 मिला करके कितना हो गया हमारे पास? 16. And this is 4x. Now, जब आप इसको सॉल्व करोगे, इट विल गिव अस x इज इक्वल टू 16 अपॉन 4, विच विल गिव अस ओनली 4. तो वैल्यू ऑफ x वुड बी 4 इन दिस केस. ठीक है, तो x इज इक्वल टू 4. आई बिलीव यू पीपल हैव गॉट इट. इफ नॉट अंडरस्टूड राइट इट डाउन नो, इफ अंडरस्टूड राइट इट डाउन येस. If not understood, I take up one more question. But अगर ये समझ में आ गया है, then it is fine. किसी ने कुछ लिखा है, let me read it. Ananya, sign was wrong in second case and the first one was wrong. Okay, and first one was wrong. Okay. First one was correct ना, minus 2 ही आ रहा था ना Ananya तुम्हारा. I read it somewhere. You have written minus 2 only. Then what was wrong in it? अच्छा, बोथ करेक्ट. राहुल से बोथ करेक्ट. अनन्या, यस मैम. ओके, सॉरी मैम, आई रेड इट. एक और क्वेश्चन. अच्छा, ओके, कोई बात नहीं. चलो, कुणाल बोथ करेक्ट, अंकिता बोथ फॉर करेक्ट, आलोक बोथ फॉर करेक्ट. फाइन, वेरी नाइस. नाउ मूविंग ऑन टू वन मोर क्वेश्चन विच विल बी रिलेटेड टू दिस पैटर्न ओनली. ठीक है, इसमें लेकिन थोड़े से नंबर ऐड हो जाएंगे. ठीक है, तो थोड़ा सा इसको करते हैं, ये थर्ड क्वेश्चन तक हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा. कहाँ गया चैप्टर? ये है 11:25 इज द टाइम फॉर दिस पीरियड. नो, यस और नो? 11:25 और 11:30. मैम 11:20. मैम 11:25. कोई बात नहीं, हो जाएगा, हो जाएगा. चलो, सो क्वेश्चन नंबर, आई एम सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 3 का एक कोई क्वेश्चन ले लेते हैं. आई एम टेकिंग अप अ क्वेश्चन दैट इज सी. 16 इज इक्वल टू 4 प्लस 3 टी प्लस 2. अब देखो इस क्वेश्चन में क्या किया गया, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है बेटा इसमें, बिल्कुल वही क्वेश्चन है, बस इसने आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट बना दिया क्वेश्चन को देखने में. कैसे? अब हम लोग लेकिन करेंगे वही काम. देखो 16 वैसा का वैसा रहेगा, कुछ नहीं करेंगे इसको, क्योंकि यहाँ पर कोई है ही नहीं. 4 भी एज इट इज रखेगा, इसको भी कुछ नहीं करेंगे. प्लस भी एज इट इज रहेगा, इसको भी कुछ नहीं करेंगे. लेकिन 3 लिखा हुआ ब्रैकेट के बाहर, तो पहले हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे. तो 3 विल बी मल्टीप्लाइड विथ टी विच विल गिव अस 3t. देन 3 विल बी मल्टीप्लाइड विथ 2 विच विल गिव यू 3 2s are 6. तो 3 2s are 6 ये आ जाएगा. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यू हैव 4, you have plus 6, which will be added together will give you 10. 6 plus 4, 10. 10 plus 3t is equal to 16. ठीक है? अब फिर वही प्रोसेस आ गई. देखो, बस यहाँ पर क्या है, जो चीज लेफ्ट में लिखी रहती थी वो राइट में लिखी है, जो राइट में लिखी होती थी वो लेफ्ट में लिखी है. तो उससे कुछ चेंजेस नहीं होगा, बिकॉज LHS इज इक्वल टू RHS. तो इसमें क्या करेंगे, पहले 10 को ट्रांसफर करेंगे, तो 16 माइनस 10 विल बी देयर और 3t यही रह जाएगा. ठीक है, नाउ 16 में से 10 जाएगा, कितना बचेगा हमारे पास? ओनली 6. यहाँ पर ओनली 3t रहेगा. नाउ सेम थिंग इन टू में है, यहाँ पे जाकर हो जाएगा डिवाइड में. एंड 3 की वैल्यू, जब 3 को 6 से कट करेंगे, इट विल गिव यू हियर 2. वैल्यू ऑफ t इज इक्वल टू 2. एनी कंफ्यूजन, एनी डाउट? एनी कंफ्यूजन, एनी डाउट? प्लीज लेट मी नो इफ यू आर हैविंग एनी डाउट. ओके, चलो. सो यस बेटा, नाउ यू हैव फोर्थ पीरियड. ठीक है, आपके पास फोर्थ पीरियड भी है, सो आई एम नॉट मूविंग अहेड, बट रिमेम्बर द होमवर्क वुड बी क्वेश्चन नंबर 1, 2 and 3. ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन वी विल नॉट, यू विल नॉट डू इट टुडे, बट प्लीज ट्राई क्वेश्चन नंबर 1, 2 and 3.
along with these questions, please try RS Agarwal questions also. अगर आप RS Agarwal try करोगे आपके लिए बहुत benefit होगा, because RS Agarwal के question बिल्कुल different है बेटा, बिल्कुल different है. तो अगर आप साथ में करते चलोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन अगर आप बीच में कहीं पर भी miss out करोगे you will not get it. Ma'am, in RS Agarwal there is not chapter one simple equation. बेटा there will not be any chapter simple equation, उसमें linear equation in one variable होगा. Yes, the chapter will be linear equation. हाँ, उसको करना है आपको, linear equation in one variable, ठीक है? So thank you very much, Aditya. बेटा please stop recording. Aditya. Okay. Yes, ma'am.